सो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल टेक्निकल RAYZ। ये वीडियो फाइनली मैंने आप लोगों के लिए बनाया है जो दोस्तों कॉमेडी रिलेटेड वीडियो बनाते हैं। उनके लिए मैंने ये फाइनली वीडियो बनाया जिसमें मैंने करीब 50 साउंड इफेक्ट को नो कॉपीराइट हैं जो दोस्तों जो आप अपने यूट्यूब वीडियो के पीछे बैकग्राउंड में लगाकर आपको कॉपीराइट क्लेम या कॉपीराइट इस तरह की समस्या देखने को नहीं मिलेगी। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, बेल नोटिफिकेशन को दोस्तों ऑल पर सेट कर लें ताकि हमारी लेटेस्ट वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। और आप सभी को गणतंत्र दिवस की हमारी तरफ से हार्दिक शुभकामनाएं। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। এইবারে তোকে খাবো, অনেক দিন তাজা রক্ত খাইনি। এদিকে আয় আয় বল। Run.